अमेरिका का एक छोटा सा शहर है ताओस। वहां के सैकड़ों लोग दावा करते हैं कि वो एक रहस्यमयी आवाज सुनते हैं, एक गहरी गूंज जैसे धरती खुद सांस ले रही हो। पर अजीब बात यह है, ये आवाज हर किसी को सुनाई नहीं देती। कुछ लोगों के लिए ये साफ है और बाकी के लिए बिल्कुल खामोशी। नासा और वैज्ञानिकों ने इस आवाज की जांच की, लेकिन असली स्रोत कभी नहीं मिला। तो सवाल ये है, क्या ये इंसानों का भ्रम है या फिर धरती सचमुच हमसे कोई गुप्त संदेश भेज रही है?